बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 11 तारीख जुमे के दिन 9 रजब 1443 हिजरी, एक और सर्दी में नहाई हुई शाम। हम आपसे हम कलाम हैं और आपके लिए आपकी पुरजोर फरमाइश पर एक कंपनी लेके आ रहे हैं। स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस आपके सामने है। जो कुछ भी है उसमें प्रॉब्लम यही आ रहा है कि वॉल्यूम्स नहीं है, और वॉल्यूम जब नहीं है तो उसके साथ फ्लक्चुएशन नहीं है। तो बहरहाल ये हाल तो चलता ही रहेगा कुछ दिन के लिए। अनप्रेडिक्टेबिलिटी जो होती है ना, वही स्टॉक एक्सचेंज की जीनत होती है। अगर आप प्रेडिक्ट कर लेंगे तो स्टॉक एक्सचेंज नहीं होगा। तो बहरहाल जो भी आप इंडेक्स यूज़ करें, जो भी आप सॉफ्टवेयर यूज़ करें, 100% कोई भी नहीं प्रेडिक्ट कर सकता। तो मेरे हिसाब से स्टॉक मार्केट में जान आ जाएगी कुछ दिनों में। तो इंशाल्लाह एक नई कंपनी के साथ जल्दी मिलते हैं। प्लीज़ डोंट गो एनीवेयर। मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आज की मार्केट 140 पॉइंट पॉजिटिव थी, मगर फिर जैसे मैं कह रहा हूँ कि वॉल्यूम नहीं था। एनीवे, जो कंपनी हम आपके लिए लेके आ रहे हैं उसका नाम है MTL, मिलट ट्रैक्टर्स लिमिटेड। ये 1964 में बनी थी और ये कंपनी एंगेज है एग्रीकल्चरल ट्रैक्टर्स, इम्प्लीमेंट्स एंड मल्टी एप्लीकेशन प्रोडक्ट्स। और ये सेल, इम्प्लीमेंटेशन और सपोर्ट ऑफ IFS एप्लीकेशन इन पाकिस्तान, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सपोर्ट सर्विसेज की ये चीज़ें जो है वो भी बनाती है। 9 किलोमीटर शेखुपुरा रोड पे ये वाक़या है इसका प्लांट। इसके जो रजिस्ट्रार हमीद मजीद एसोसिएट्स हैं, ऑडिटर फर्गूसन्स हैं, फाइनेंशियल ईयर जून है। की पीपल में मिस्टर सैयद मोहम्मद इरफान अकील, मिस्टर सिकंदर मुस्तफ़ा खान चेयरमैन हैं, मिस्टर मोहम्मद फैसल अमीन कंपनी सेक्रेटरी हैं। अब आते हैं इनकी इक्विटी प्रोफाइल पे। बड़े स्ट्रॉन्ग इक्विटी प्रोफाइल है इसका। 63 अरब है, 162 मिलियन है, मतलब 63 बिलियन 162 मिलियन 510,000। शेयर्स 67 मिलियन 269 मिलियन 301,000। फ्री फ्लोट 33 मिलियन 634,651 और दूसरा फ्री फ्लोट 50% है। इसके मतलब कि इसका शेयर काफ़ी अवेलेबल है। आज के इसको बता देते हैं। ये 935.21 पे ओपन हुआ, हाई 940 लगाया, लो 930 लगाया, 938.95 पे बंद हुआ। वॉल्यूम्स 16,550 हुआ और 938 पे ये कंपनी जो है आज क्लोज हुई है -5.43 रुपीज़। 52 वीक का रेंज इसका 820.50 टू 1,313, मतलब इसमें फ्लक्चुएशन रेंज भी काफ़ी है। और इसका जो ईयर एंडिंग है वो जून है। इसके रेशियोज भी बड़े अच्छे हैं। सेल्स इसकी है 49,953,778। ये 2021 के मैं फिगर्स बोल रहा हूँ। प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन है इसका 5,780,000। EPS वेरी गुड 103.12। रेशियोज भी बड़े स्ट्रॉन्ग है 21.09।
नेट प्रॉफिट मार्जिन 13.15 है। ईपीएस ग्रोथ बहुत स्ट्रॉन्ग है 168.82 और पैग इसकी 0.06 है। इसके जो पे आउट्स हैं बहुत कांस्टेंट हैं, बहुत अच्छे पे आउट्स हैं और मैं खुद परेशान हूँ कि मैंने ये शेयर क्यों नहीं लिया। अब ये जो है मिलेट ट्रैक्टर्स हमें भाई मोहम्मद असद ने कहा था, तो अब भाई मोहम्मद असद के कहने पे इसके बारे में बता रहे हैं और बना रहे हैं। तो मोहम्मद असद साहब बहुत शुक्रिया, मैं भी ये शेयर ले लूँगा इंशाल्लाह जल्दी। बेशक ये शेयर बड़ा हाई प्रोफाइल शेयर है। पे आउट पे वापस आता हूँ तो इसने 3621 में 500% डिविडेंड 20% बोनस मतलब, और फिर इसने 2021 में जो है ना 31/12/2020 को इसने 12.5% इंटरिम डिविडेंड दिया, फिर 500 बोनस और फिर 300% बाद में जाके इसने 2020 में ना फाइनल डिविडेंड दिया। तो इसका मतलब कि ये कंपनी जो है ना बहुत मज़े कराती है और अपने शेयर होल्डर्स को लुक आफ्टर करती है। तो अब हम जाते हैं इनके वेबसाइट पे, यानी कि इनके फाइनेंशियल्स पे। देखिए इनके जो सबसे जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है ना इनकी कंपनी की, वो प्रॉफिटेबिलिटी है। तो इनकी जो ट्रेड डेट्स हैं वो इतने ज़्यादा नहीं है, 141,234,000 है। और इनका जो ब्रेकअप वैल्यू ऑफ शेयर जो है वो हम आपको बताते हैं, वो उसके हिसाब से जो है कंपनी जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। जनाब कंपनी का जो ब्रेकअप वैल्यू ऑफ शेयर है वो बहुत ही अच्छा है, 162.20 है, मगर इसको है विद सरप्लस ऑन रिवैल्यूएशन इन्वेस्टमेंट्स। और एक और बात जो बहुत काबिल सताइश है, वो आप शायद यकीन ना करें कि कंपनी पे जो इनकम्बरेंस है वो कोई नहीं है, सिर्फ 0.03 to 100, मतलब कि कंपनी के ऊपर लोन बहुत कम है। इस लिहाज से कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। अब आते हैं मेरे अपने फाइनेंशियल एनालिसिस पे। देखिए मिलट ट्रैक्टर कंपनी हमेशा सदाबहार कंपनी रही है और इसने अपने शेयर होल्डर्स को बहुत लुक आफ्टर किया है। जो एक तो रिसर्च है जो कि हमारे वेबसाइट से मिलती है, मुझे दूसरी रिसर्च ये है जो मैं कहता हूँ कि इनका जो प्लांट है अभी जो ट्रैक्टर मैन्युफैक्चर कर रहा है वो एक ही तर्ज के ट्रैक्टर मैन्युफैक्चर कर रहा है। तो ट्रैक्टर्स की जो एफिशिएंसी है वो कम होती जा रही है इनकी, मतलब कंपनी की जो एफिशिएंसी नहीं मैं बोल रहा, ट्रैक्टर्स की एफिशिएंसी, मतलब ट्रैक्टर्स की प्रॉफिटेबिलिटी विज़ मार्केट कंपटीशन। क्योंकि मार्केट में मिलर ट्रैक्टर्स का अभी कोई कॉम्पिटिटर नहीं है सही। जैसे पहले एक आदमजी ड्यूट्स कंपनी होती थी या फिएट कंपनी होती थी, तो वो भी इम्पोर्टेड थी। क्योंकि ये बिल्कुल इंडिजिनस कंपनी है, इसका कॉम्पिटिटर नहीं है, तो इस वास्ते कंपनी अभी फ़िलहाल जब तक इसका कॉम्पिटिटर नहीं आएगा कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में रहेगी। अगर इसका कॉम्पिटिटर आ गया तो फिर ये है कि इसकी सेल्स में थोड़ी सी नुमाया कमी वाज़े होगी। बहरहाल मैं ये कहता हूँ कि शेयर अच्छा है, ले लीजिए, हाई प्रोफाइल शेयर है, अपनी किस्मत है, अपनी जेब है, उसके हिसाब से लीजिएगा। मैं तो इसका मंडे को इंशाअल्लाह ताला 100 शेयर ले लूँगा ताकि मुझे बुक आती रहे, थोड़ा प्रॉफिट मिलता रहे। आपसे भी एडवाइस है कि लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा शेयर है और ये ट्रेडिंग के लिए नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट के लिए शेयर है। आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और हमारे जो भाई हैं मोहम्मद असद साहब, उम्मीद है आप खुश होंगे। आपके कहने पे हमने ये आज की वीडियो बनाई है। हमारे सब्सक्राइबर हमारे लिए बहुत अहम हैं, हम आपकी फरमाइशें ज़रूर पूरी करेंगे। आप भी हमारे लिए कोई हेल्प करें
हमारे सब्सक्राइबर बेस बढ़े। बस सलात वस्सलाम खातमुन नबी।